सर्दी खांसी शुरू होते ही अक्सर लोग एक गलती कर बैठते हैं। कहीं आप तो नहीं कर रहे हैं? दादी नानी के जमाने का एक ऐसा नुस्खा जो आज भी लोग अपनाते हैं और जिससे सर्दी और खांसी दूर करने में काफी हेल्प मिलती है। एक प्याज के हल्के वाले छिलके को हटा दीजिए, ऊपर से कट करके उसके अंदर चाकू की हेल्प से जगह बना लेना है। 1 स्पून इसमें डाल देना है शहद और थोड़ा सा नींबू का रस, 1 चुटकी काला नमक। इसे आंच पे गर्म करना है। जाली का हेल्प लेकर भी आप इसे गर्म कर सकती हैं। इसे सुबह और शाम आपको सेवन करना है। अगर छोटे बच्चे हो तो उसकी मात्रा कम दीजिए। गले को राहत देते हुए इम्यूनिटी पावर को तेज करने में काफी मदद करता है। कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्या ये उपाय आपको पहले से पता था? तो मैं मिलती हूँ ऐसे ही छोटे छोटे उपायों के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।